बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तुसी देख रहे हो अकरम इलैक्ट्रॉनिक्स। मैं तुहाडा अपना दोस्त मोहम्मद अकरम। दोस्तों साढ़े कोई ऊपर आया ऑडियोनिक का, ਇਹਦਾ दोस्तों सप्लाई का प्रॉब्लम आया, यदि सप्लाई जल गई दोस्तों, यदि सप्लाई मुकम्मल जल गई हुई है, दोनों साइडों तो सप्लाई मुकम्मल जल गई और यदा चिप आई सी जल गया होया। है दोस्तों चिप आई सी लगा दोस्तों, यदा आई सी जल गया। ये आई सी नहीं मिलता दोस्तों, यदा हुण असी हल करांगे। इनू सप्लाई आर्टिशन करके सप्लाई दूसरी लगावांगे ना दोस्तों। यदा IRF भी जल गया दोस्तों। असी ये सप्लाई रिपेयर करांगे, रिपेयर करके आर्टिशन करांगे, आर्टिशन करके फिर इंशाल्लाह इनू चलावांगे। फिर चला के देखांगे कि साढ़े अगे वोल्टेज अंपेयर चौपरी पूरे दिंदी है या नहीं दिंदी। और इंशाल्लाह A to Z तुहानूं असीं A to Z दिखावांगे इंशाल्लाह अल्लाह ताला दे फज़ल करम नाल कि असीं किस तरह रिपेयर करते हैं। उन्होंने असीं रिपेयर करते हैं दोस्तों। असीं इनू सप्लाई लगान लगे हैं, माचिस सप्लाई आर्टिशन करके माचिस सप्लाई लगान लगे हैं दोस्तों। हाँ जी दोस्तों, साढ़े को दो सप्लाइयाँ, ये भी माचिस सप्लाई है और यह भी माचिस सप्लाई। असी दोस्तों इनू लगावांगे इहदे नाल इंशाअल्लाह। भी कॉल आ चुकी है, कॉल आ चुकी है दोस्तों। यदा डायग्राम तुम देख रहे हो, हम असी इंशाल्लाह सप्लाई इनू सप्लाई नहीं लगावांगे, हम सप्लाई लगावांगे इंशाल्लाह। हाँ जी दोस्तों, असी इनू सप्लाई लगावांगे। अल्लाह खैर रखे। आई नवी सप्लाई जी, असी इन्हें सप्लाई लगावांगे इंशाल्लाह और असी इनू ऑन करांगे सप्लाई लगा के, क्योंकि यदि सप्लाई मुकम्मल जल गई हुई है। यदि IRF चिप आई सी, ये ट्रांसटर छोटे SMD वगैरह, ये दोस्तों जोड़े है ना जी SMD सप्लाई दे हर चीज़ ट्रांसटर वगैरह, रेक्टीफायर भी जल गए हुए हैं। ये दोस्तों ब्रिज भी जल गई हुई सी। ब्रिज की जगह से छोटे डाइवर्ट लगाए हैं, लेकिन ये पहले दे ही लगे, असी नहीं लगाए डाइवर्ट। और अपना असी होने दे सिर्फ सप्लाई यदि ऑन करके इंशाल्लाह देखते हैं कि साडा की रिस्पॉन्स आंदा।
दोस्तों साड़ी तीसरी तार होंगी है PC आटो कपलर वास्ते, लेकिन वूफर के आटो कपलर नहीं है, इसलिए असी तीसरी तार नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि आटो कपलर साढ़े को नहीं है। अच्छा हाँ जी दोस्तों, ये तार असी नहीं लगावांगे फिलहाल, और कट देंगे दोस्तों। ये पहले वाले असी डाइवर्ट वगैरह और IC वगैरह ख़त्म कर दें ताकि इन्हों का कोई ये पहले ही जले हुए आ, इन्हों का कोई होर इशू ना बने। दोस्तों हुण असीं दा शू लगावांगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी दोस्तों, हुण असीं इहदे वोल्ट चैक करांगे। सप्लाई दे आया कि 550 वोल्ट DC बन गए हुए हैं। 150 वोल्ट 350 वोल्ट 350 वोल्ट साडा बन गया होया, और मीटर नहीं नज़र आ रहा, चलो हुण नज़र आ रहा मैं साढ़े बन गए 350 वोल्ट। हुण दोस्तों असीं अगले वोल्ट चेक करांगे। अगले वोल्ट 16 एक बने हैं दोस्तों साढ़े वोल्ट, और एक साइड साड़ी बनी है जी -21, एक +21 बनी है दोस्तों, एक -21 बनी है दोस्तों। ये जोड़े साढ़े 21 वोल्ट बन रहे हैं ना, ये ज़्यादा है। ये कोल साढ़े कोई ऑप्शन हैगा वा कि असीं ये वोल्टेज कम कर सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, साढ़े को ऑप्शन होंदा वा कि यदि असी वेरीएबल हुण जिस तरह ही घुमावांगे साढ़े वोल्टेज अप लो होणगे, असीं इहनूं एडजस्ट कर सकते हैं दोस्तों। असीं इहनूं 13 वोल्ट ते 12.5 वोल्ट ते रखांगे दोस्तों, क्योंकि सानू चाहिए 12.5 वोल्ट। है दोस्तों एडजस्ट हो रहा, असी ना वेरीएबल घुमा रहे हैं, एडजस्ट हो रहा तो 12.8 हो गए दोस्तों साढ़े एक साइड से, और दूसरी साइड से मैं तुहानू चेक कराना। थोड़ा जिहा उपर करके है दोस्तों साढ़े -16 आ गए, और ये साढ़े +16 आ गए। है दोस्तों साडा हुण बेस्ट हो गया। हुण इंशाअल्लाह असीं जिहड़ा ना जी तुहानू फ्रेंड तो दिखाने कि इंशाअल्लाह बूफर ऑन हो गया साडा, ओके हो गया, सप्लाई साडी ओके हो गई हुई है, और स्टैंड बाई से चला जाना बूफर वाली साइड तो। और दोस्तों हुण असीं इहदी तार जिहड़ी है ना जी, ये उतार देंगे ताकि किसी होर साइड से अटैच ना हो। अगर होर साइड से अटैच हो गई तो मसला बनेगा। ये दोस्तों असी आटो कपलर वाली PC वाली तार जी है ना, ये उतारती है 817 वाली, और असी हम तो इंशाअल्लाह फ्रेंड को दिखाने साडी सप्लाई इंशाअल्लाह वर्किंग कर गई हुई है। अच्छा सप्लाई किधर गई? हाँ लगा सोच। हाँ जी दोस्तों, ऑन हो गया साडा बूफर, अल्लाह खैर रखे। असीं इहनूं दबा के रखांगे। इनपुट और स्टैंड बाई दोनों इकट्ठे है जी। इनपुट और है दोस्तों USB साडा परफेक्ट जिहड़ा ना जी। हाँ जी दोस्तों, USB बिलीडोट ते आ गया। ठीक है दोस्तों, हुण असीं इंशाअल्लाह तुहानूं मोबाइल नाल अटैच करके ते दिखाने आवाज़ वगैरह। साडी सप्लाई बेस्ट हो गई आ, साडा वूफर ऑन हो गया होया वा, सप्लाई असीं एडजस्ट कर दी हुई आ, और बिल्कुल बेस्ट तरीके नाल सप्लाई एडजस्ट की है दोस्तों। कोई वीडियो कटिंग नहीं की, असीं तुहानूं जिस तरह सप्लाई लगानी सी लगा के असीं सप्लाई यदि ऑन कर दी हुई है। हुण इंशाअल्लाह तुहानूं स्पेस यदि चेक करावांगे,
ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਇਹਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਸਪਲਾਈ ਦਾ, ਕਿ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਦੋਸਤੋ। ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਸਪਲਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਸੀ ਨਾ ਦੋਸਤੋ, ਸਾਰੇ ਜੋ ਵੀ ਛੋਟਾ ਸਮਾਨ ਸੀ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ SMD ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦੋਸਤੋ, ਅਸੀਂ ਇਹ ख़त्म ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇੱਥੋਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ख़त्म ਕਰਕੇ। ਔਰ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਪਲਾਈ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਮਾਚਸ ਸਪਲਾਈ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਮਾਚਸ ਸਪਲਾਈ ਦਾ ਅਸੀਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਵਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਮੁਕੰਮਲ ਜਿਹੜਾ IRF ਵਗੈਰਾ ਜਲ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀਗੇ। ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਮਾਚਸ ਸਪਲਾਈ ਲਗਾ ਕੇ ਇਹ ਆਨ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਬੇਸ ਦੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਆਇਆ ਕਿ ਬੇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੋਲਟੇਜ ਬੈਠਦੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਬੇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੋਲਟੇਜ ਅਗਰ ਬੈਠਣਗੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਦੇ ਵੋਲਟੇਜ ਐਡਜਸਟ ਕਰਕੇ ਅਪ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਬੇਸ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹਨੂੰ ਆਨ ਕਰਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹਨੂੰ ਚਲਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਦੋਸਤੋ। ਐ ਸਾਡਾ ਆਨ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਔਰ ਬਿਲਡੋ ਉੱਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਬਿਲਡੋ ਅਟੈਚ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਸਤੋ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਸਪੀਕਰ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਇਹਦੀ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੇ। ਬਿਲਡੋ ਤਾਂ ਆਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਟੈਚ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਨ ਕਰ ਵੀ। हाँ जी दोस्तों, ओके हो गया साडा ये ਅਸੀਂ वॉल्यूम अप करांगे दोस्तों। ठीक हो गया, ये वोल्टेज नहीं इन्ने बैठ रहे जिन्ने ये बैठने चाहिए सी, वोल्टेज उन्ने नहीं बैठ रहे। बाकी अल्लाह खैर रखे जी दोस्तों। इंशाल्लाह असी सप्लाई लगा के बूफर ऑन कर दिता है। ਇਹਦਾ ਇਹ मेन मसला ये सी सप्लाई जल गई सी, किसी कारीगर को गया सी, उन्होंने समझ नहीं आया, उन्होंने कहा जी दा समान नहीं मिलना। फिर असी ਇਹਦੀ आर्टिशन करके दोस्तों सप्लाई लगाई है, माचस सप्लाई ਅਸੀਂ ਇਹਦੀ ਆਰਟੀਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਦੋਸਤੋ ਮਾਚਸ ਸਪਲਾਈ ਲਗਾਈ ਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਬਰਕ ਲਗਾ ਕੇ ਹੀਟ ਸਿੰਗ ਲਗਾ ਕੇ ਇਹਦੇ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਦੇ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਵੋਲਟੇਜ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਔਰ ਬੇਸ ਸਾਡੀ ਐਕੂਰੇਟ ਆਈ ਔਰ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਸਾਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬੈਲੈਂਸ ਆਈ ਹੈ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਆਵਾਜ਼। ਅਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਇਹਦੀ ਫੁੱਲ ਛੱਡ ਕੇ ਵੇਖੀ ਆ, ਵੋਲਟੇਜ ਐਡੇ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਲਾਸ ਹੋਏ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। अगर दोस्तों ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਵੀਡੀਓ। ਔਰ ਦੋਸਤੋ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਨਵੇਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਜਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕਸ ਦਾ ਵੂਫਰਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਲਚਸਪੀ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲੈਣ ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਈਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਦਿਖਾਈਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਕੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਦੋਸਤੋ, ਓਕੇ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। खाता ले